لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. ان آیات کی سب سے پہلی ابتدائی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک نسخہ عطا فرمایا ہے کہ جب آزمائش کے حالات آ جائیں, جب ایسے حالات آ جائیں جن سے نبرد آزما ہونا مشکل ہو جائے, جب پریشانیاں بڑھ جائیں, جب تم پریشان ہو جاؤ, تو ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالی سے مدد طلب کرو. اور مدد طلب کرنے کے جو اللہ تبارک و تعالی نے ذرائع بتلائے ہیں وہ یہ کہ بالصبر والصلاۃ, نماز کے ذریعے سے اور صبر کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی سے مدد طلب کرو. آج امت مسلمہ ذب و حالی کا شکار ہے, مصائب اور مشکلات سے دوچار ہے, پریشانیاں گھیرے ہوئے ہیں. ان حالات کے اندر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق استعینوا, اللہ سے مدد طلب کرنی چاہیے, اللہ سے مدد طلب کرنی چاہیے صبر کے ذریعے سے اور صلاۃ کے ذریعے سے, نماز کے ذریعے سے. صبر کسے کہتے ہیں؟ صبر کے تین جزء ہیں. ایک تو جتنے کام کرنے کے شریعت کے اندر ہیں وہ سارے کے سارے کام پر جمے رہنا, ان کو کرتے رہنا, ایک جز تو صبر کا یہ ہے. اور دوسرا جز یہ ہے کہ جن کاموں سے رکنے کے لیے کہا گیا ہے ان سے رکے رہنا, ان سے باز رہنا, ان کو نہ کرنا, صبر کا دوسرا جز یہ ہے. اور تیسرا جز یہ ہے کہ جو حالات ہوں, پریشانی ہو گئی, مالی حالات ہیں, یا جو آج کل ملت اسلامیہ جن حالات سے, کسی بھی طریقے کے حالات ہوں, ان حالات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سمجھنا اور یہ سمجھنا کہ یہ حالات اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دیے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہیں اور وہ ان کی حکمت جانتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ حکیم و علیم ہے. ان حالات کو اللہ تبارک, ان حالات سے مبتلا کر کے اللہ تبارک و تعالی مجھے ثواب عطا فرمانا چاہتے ہیں اور میرے درجات کو بلند کرنا چاہتے ہیں, یہ ہے صبر. ان حالات کے اندر اگر اپنی پریشانی کے اظہار کے لیے اگر اس نیت کے ساتھ, نیت یہ ہو کہ جو بھی حالات ہیں یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہیں اور اس پر ثواب کی امید ہو, اور پھر اس کے باوجود اس کے ساتھ ساتھ زبان سے کوئی جملہ ایسا نکل جائے جس سے اپنی پریشانی کا اظہار ہوتا ہو, تو وہ صبر کے خلاف نہیں ہے, وہ صبر کے خلاف نہیں ہے. خاموش رہنا صبر نہیں ہے. اگر اپنی پریشانی کا اظہار ہو جائے زبان سے, بہت درد ہو رہا ہے, بہت دکھی ہوں, بہت پریشان ہوں, مالی حالات بہت خراب ہیں اس وقت, ایک تو یہ ہے اپنی پریشانی کا اظہار, اور ایک ہے شکایت, پتہ نہیں میری ساتھ یہ کیوں ہوتا ہے, یعنی میں تو بالکل ایسا تھا کہ میری ساتھ تو کچھ غلط ہونا ہی نہیں چاہیے تھا, جو میری ساتھ ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے,
इसमें शिकायत में क्या होता है, जो मेरे साथ हो रहा है वो गलत हो रहा है, तो शिकायत की तो इजाजत नहीं। इजहारे परेशानी अगर हो जाए तो वो सब्र के खिलाफ नहीं है। तो तीन चीजों के मजमूए का नाम सब्र है। ताआत पर कायम रहना, जमे रहना, मनहियात से रुके रहना, और जो परेशानी हो उन हालात को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से समझ कर उन पर सवाब की उम्मीद रखना, यह इस्तईनू बिस्सब्र वस्सला। जब हालात आ जाएं तो अल्लाह तबारक व तआला से मदद करो सब्र के जरिए से, और सलात के जरिए से, और नमाज के जरिए से, हैं, सब्र के जरिए से, इस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, और नमाज के जरिए से। जब सब्र का एक जुज ताअत है ही, तो फिर नमाज भी तो अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म ही है, ताअत के अंदर वो भी आ गया, फिर नमाज को अलग से बताने की क्या जरूरत थी, फिर तो एक ही चीज हुई ना, सब्र ही असल हुआ। ताअत का, ताअत के अंदर नमाज तो सबसे अहम है। तो हजरत मुफस्सिरीन अलैहिमुर्रहमा फरमाते हैं कि ताक के साथ साथ, इसके सब्र के साथ साथ नमाज को जो अलग से जिक्र किया है, उसकी नमाज की अहमियत की वजह से जिक्र किया है कि नमाज ताक के अंदर सबसे अहम चीज है। नमाज ताक के अंदर सबसे अहम चीज है, और इतना ही उसको पसे पुष्ट हमने डाल दिया, उतना ही हमने उसको पीठ के पीछे, जितनी वो अहम है, जितनी नमाज अहम है उतना ही हमने उसको पीठ के पीछे डाल दिया है, उतना ही उससे ज्यादा काफी है। तो नमाज को सबसे, नमाज को अलग से क्यों जिक्र किया, इसलिए कि वो ताअत के अंदर सबसे ज्यादा अहम है, इसलिए अलग से उसकी अहमियत की वजह से। और बाद हजरत मुफस्सिरीन अलैहिर्रहमा ने लिखा कि नमाज को अलग से जिक्र करने की वजह यह है कि इकामत सलात का मफहूम यह है। इकामत सलात का मतलब सिर्फ नमाज नहीं पढ़ना है, बल्कि इकामत सलात का मतलब यह है कि मस्जिद से जुड़ करके, जाहिर बात है मस्जिद, नमाज पढ़ेंगे तो मस्जिद में आएंगे, तो मस्जिद से जुड़ करके कौम के अंदर इत्तेहाद पैदा करना अल्लाह तबारक व तआला के फरमान के मुताबिक, यह है इकामत सलात का मतलब। यह है इकामत सलात मतलब उम्मत के शिराजे को मुत्तहिद करना अल्लाह तबारक व तआला की रस्सी को पकड़ करके, और वो मस्जिद में हो सकता है, वो मस्जिद से जुड़ करके, वरना कोई ऐसा निजाम नहीं है कि जो इंसान इत्तेहाद हो जाए, इंसान मुत्तहिद, जो पूरी उम्मत मुस्लिमा मुत्तहिद हो जाए और वो इत्तेहाद फर्दन फर्दन अपने अपने तौर पर पैदा करने की कोशिश की जाए, तो वो मुमकिन नहीं है, कोई ऐसा निजाम नहीं है। एक निजाम यही है कि मस्जिद में आए सारे के सारे लोग, एक इमाम के पीछे पढ़े, और फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारे। लेकिन अलमिया यह है कि इस वक्त मस्जिद को भी बजाय इत्तेहाद के सबसे बड़ा इंतजार का सबब बना दें। कोई मस्जिद ऐसी नहीं होगी जहाँ इंतजार ना हो, दो कमेटियां ना हो, इख्तदार की लड़ाइयां ना हो, जमातों की लड़ाइयां ना हो, हर मस्जिद के अंदर ये हम इंतजाम संभालेंगे, हम इंतजामिया बनेंगे, हम कमेटी बनेंगे, कमेटी में गुला क्यों है, ये इमाम क्यों है, ये मोहसिन क्यों है, यहाँ ये नहीं हो रहा, यहाँ सफर, यानी मस्जिदों को भी बाकायदा अखाड़ा बना दिया गया है। जिस मस्जिद को इत्तेहाद की अलामत और बुनियाद बदलाया गया था, उसको भी अखाड़ा बना दिया है। ये उम्मत मुस्लिमा का हाल, ये उम्मत मुस्लिमा का हाल है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, अल्लाह से मदद तलब करो सब्र के जरिए से और सलात के जरिए से, और ये दोनों की दोनों चीजें तुम्हारी कामयाबी की जमानत है, कामयाबी की जमानत है। क्यों है कामयाबी? अल्लाह तबारक व तआला ने आगे फरमा दिया इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह किसके साथ है? सब्र करने वालों के साथ है। और जिसके साथ अल्लाह हो, नाकाम हो जाए ये मुमकिन नहीं है। जिसके साथ अल्लाह हो वो नाकाम हो जाए ये मुमकिन नहीं है। यह हो सकता है ऐसा?
नहीं हो सकता ना। जिसके साथ अल्लाह है कामयाबी उसके साथ जरूरी है, इसलिए कि कामयाबी की कलीद अल्लाह तबारक व तआला के कब्जे कुदरत में है, न किसी खजाने में है, न किसी इख्तदार में है, न किसी साहिब इख्तदार के पास, अल्लाह तबारक व तआला। और अल्लाह ने इस तईनू में सब्री व सलाह कहकर के सबसे पहली बशारत ये दी है कि अल्लाह साथ है उसकी, जो इस तरीके पर मदद तलब करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसके साथ हो जाएगा, और जिसके साथ अल्लाह तबारक व तआला हो जाएगा फिर उसको कोई नाकाम नहीं कर सकता। मिल्लत इस्लामिया परेशानी का शिकार है, इससे कोई ढकी छुपी बात नहीं है। हर आदमी वीडियो देख रहा है, हर आदमी क्या कहते हैं और सोशल मीडिया पर खबरें सुन रहा है और उनका कलेजा छलनी हो रहा है, इसलिए कि मिल्लत इस्लामिया जो है ना, पूरी जो मिल्लत इस्लामिया है वो सारी की सारी एक जिस्म के मानिंद है, वो सारी की सारी एक जिस्म के मानिंद है। हदीस में आता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पूरी उम्मत एक जिस्म के मानिंद है, अगर कहीं भी पूरी दुनिया के अंदर इस मिल्लत के ऊपर कोई दर्द पड़ती है, कोई परेशानी आती है, तो पूरे आलम के जहां जहां भी ये मिल्लत है वो सब के सब दुखी हो जाते हैं, वो सब के सब दुखी हो जाते हैं। जिस तरीके पर अगर उंगली में चोट लग जाए तो ऐसा नहीं है कि पूरा बदन इत्मीनान से बैठा रहे, ऐसा नहीं है ना। इसी को शेख सादिर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बनिया दमाजा एक दीगरन के तरह फरीन दयक जोहरन जो अजबे बदर दावरत रोजगार दिगर अजब हारा नमानत करार। जब किसी एक आदमी के अंदर तकलीफ होती है, उंगली में चोट लग जाए, आंख रोएगी, पेट चलकर डॉक्टर के पास जाएगा, जुबान अर्ज हाल करेगी, यानी हर आदमी अपने अपने काम में लग जाता। इस तकलीफ को, उंगली की तकलीफ को दूर करने के लिए जो आदमी जो काम कर सकता है उस काम में लग जाता है, उसको चैन नहीं होता, उसको चैन नहीं होता उन तमाम आदा को जब तक इस उंगली की तकलीफ दूर ना हो जाए। तो इसी तरीके पर मिल्लत इस्लामिया पूरी की पूरी एक बदन की मानिंद है, अगर किसी भी हिस्से पर चोट पहुंचती है तो सारी मिल्लत परेशान होती है और ये हकीकतें होती। लेकिन इस परेशानी का इलाज भी करते हैं या नहीं करते हैं, ये हमारी बेहिशी की असर से असल गौर करने का मकाम ये है कि हमारी बेहिशी कहाँ पहुंच रही है। अल्लाह के रसूल ने कहा था कि ये एक जिस्म की मानिंद है, तो ये पूरा का पूरा जिस्म हरकत में आ जाता है। ये पूरा का अगर उंगली में तकलीफ हो जाए, कान में हो जाए, आंख में हो जाए, नाक में हो जाए, बदन के किसी भी हिस्से में तकलीफ पहुंच जाए तो पूरा बदन हरकत में आ जाता है उस तकलीफ को दूर करने के लिए। तो अगर हम मिल्लत इस्लामिया एक जिस्म के मानिंद हैं तो फिर हमें हमारे अंदर क्या हरकत पैदा हो। अब आप ये समझेंगे कि हरकत क्या हो, हम कुछ नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ना हम वहां जा सकते हैं, ना हम उनकी जाकर भी कोई मदद कर सकते हैं। मैंने तो शुरू में आयत ही यही पढ़ी है कि इस तईनू में सब्री व सलाह, जब कुछ नहीं कर सकते तो अल्लाह से मदद तलब कर सकते हैं, अल्लाह से मदद तलब कर सकते हैं। हम ये बतलाएं कि ये हालात बार बार आते हैं, कभी किसी शक्ल में, कभी किसी शक्ल में, कभी किसी शक्ल में, हमने अपने अंदर कितना बदलाव किया। ओ, बहुत बुरा हो रहा है, बहुत गलत हो रहा है, नहीं होना चाहिए, और बस ऐसा होना चाहिए कि इमाम साहब दुआ कराए, हाथ उठाए और फिर पता चले कि जैसे ही हम मस्जिद से बाहर निकल रहे हैं अमरीका भी तबाह हो गया और इसराइल भी तबाह हो गया, माजल्ला अल्लाह तबारक व तआला को नौकरी पर रख लिया हमने। तो हम तो वही करते रहेंगे, हम तो नमाजें छोड़ते रहेंगे, हम तो धोखे देते रहेंगे, हम तो फरेब करते रहेंगे, हम तो झूठ बोलते रहेंगे, हम तो कीमतें करते रहेंगे, हम तो घरों के शियार अपनाते रहेंगे, हम तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर कुल्हाड़ा चलाते रहेंगे, हम तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों को पामाल करते रहेंगे, हम तो आपके तरीकों को छोड़ते रहेंगे, घरों के तरीकों को अपनाते रहेंगे। लेकिन अल्लाह क्योंकि हम मुसलमान हैं, लिहाजा ये हमारी इजारादारी है कि जब हमने कह दिया तो अब तक क्यों तबाह नहीं हुआ अमरीका। कितनी गैरत का मकाम है ये हमारे लिए। अगर हम तो 313 से 1000 पर छाए हुए थे, हम तो उनकी औलादे हैं जो 313 1000 पर छाए हुए थे, लिहाजा हमारे तो हाथ उठाते ही
हाथ हमारे तो हाथ उठाते ही काम हो जाना चाहिए और हम उसी रविश पर चलते रहे। हम सारे के सारे ये बेगैरती है, बेगैरती ये क्या बेगैरती है, ये आप ये जो उंगली तकलीफ में है ना, इस तकलीफ का पूरे जिस्म को कोई एहसास नहीं है। जिस तरह वो होता है ना, वो जो पुल के नीचे पड़े रहते हैं, वो इसमें किए पड़े रहते हैं ना, वो बेहिस हो चुके होते हैं। वो उनकी उंगली कट जाए तो उनके जिस्म पे कोई असर नहीं पड़ता, उनका नाखून उतार लो उनके जिस्म पर कोई असर नहीं पड़ता, वो बेहिस हो चुके होते हैं। ये उम्मत मुस्लिमा बेहिस हो गई, बेहिस। अगर एहसास थोड़ा सा भी होता, अगर थोड़ा सा भी अपने अंदर एहसास होता तो अपने अंदर बदलाव लाने की कोशिश कर, मस्जिदें भर जाती। लेकिन मस्जिदें मरती ऐसा है कि नमाजी न रहे, वो भी वही की वही हालत है, वही तीन सब जो पहले थी वो आज भी तीन सब है। क्या तब्दीली लाए? जो हमारी तिजारतों के अंदर धोखेबाजी थी वो आज भी जू की तू है, जो हमारी जबानों पर झूठ था वो आज भी है, जो गीबतें थी वो आज भी है, जो चुगलियां थी वो आज भी। कौन सा गुनाह ऐसा है जो हमने इस शोक की वजह से छोड़ दिया? कौन सी ताकत ऐसी है जो हमने इस शोक की वजह से करनी शुरू कर दी? बस वीडियो देख रहे हैं और दिल में ख्वाहिशें और तमन्नाएं कर रहे हैं, आंसुओं कर रहे हैं, कोई ऐसा बम गिरे ये तबाह हो जाए, ये इसराइल तबाह हो जाए, ये अमेरिका तबाह हो जाए, ये सारी की सारी दुनिया जितने भी मुखालिफ है सबके सब तबाह हो जाए, फिर हम करेंगे जमकर अल्लाह की मुखालफत। इसका तो मतलब यही हुआ ना महाज़ल्ला, इसका तो मतलब यही हुआ ना, जब हम अकेले रह जाएंगे फिर कोई टोकने रोकने वाला नहीं रहेगा, फिर हम करेंगे अल्लाह से सरकशी और बगावत, अलायाज़ुबिल्ला। वो वक्त ना आए, लेकिन हालात हमारे ऐसे ही है, हालात हमारे इसी तरफ जा रहे हैं। तब्दीली आनी चाहिए हमारे अंदर तब्दीली आनी। वीडियो देख करके तमन्नाएं करने से हमारी ये हमारी सिर्फ बेइज्जती की तो दलील है, बाकी हमारे मुसलमान होने की और गैरत ईमानी की कोई निशानी नहीं है। हमारे गैरत ईमानी की निशानी तो ये थी कि हम अपने अंदर तब्दीलियां ले आते। परेशान होने की, भाई अगर इसमें चोट लग जाए और पूरा बदन पर नहीं जाऊंगा, डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगा, तो ये तो बदन की बेहिसी है, ये तो बदन की बेहिसी है। बल्कि क्या है, डॉक्टर के पास जाए, पट्टी करवाए, कट गया जी, इसमें इंजेक्शन भी लगा दो, इसका फुला भी कर दो, इसका ये भी कर दो, वो सारा काम करेगा, तभी तो बदन अपना पूरा काम कर रहा है। और अगर छोड़ दिया तो उसी तरह है जिस तरह उस पुल के नीचे इसमें भी पड़े हुए होते जिनका एहसास खत्म हो जाता है। इस उम्मत का एहसास खत्म हो चुका है, वाई नाकामी मजाया कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास दिया जाता रहा। जो नुकसान हो रहा है अगर उसका एहसास दिल से खत्म हो जाए तो ये सबसे बड़ी जिल्लत और सबसे क्या कहते हैं सबसे बड़े नुकसान की दलील होती। एक तो ये कि नुकसान हो रहा है, एहसास हो कि नुकसान हो गया मेरा, तो जब ये नुकसान का एहसास होता है तो आदमी उससे बचने की कोशिश करता है, और जब नुकसान का एहसास खत्म हो जाए तो फिर आदमी बचने की कोशिश नहीं करता है नुकसान। तो हमारा एहसास खत्म हो गया। अगर एहसास ये देख लें, इस्लाम मुसलमान के घर में पैदा होने से अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर ये नहीं हो गया कि हमारा हक बन गया, बस अब हम चाहे जो भी कुछ करें हम उसके लिए आजाद हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने बिल्कुल साफ साफ ऐलान कर रखा है, वल्लाहु हुवल गनीयु अंतुमुल फुकरा, ये जितनी ताआत ये इबादात ये मनहियात से रुकना है जो भी कुछ है सब तुम्हारे फायदे के लिए, तुम हो मोहताज, अल्लाह मोहताज नहीं है। और फिर अपनी ताकत को बयान फरमाया, वही तवल्लम, जब तक निजाम कायनात को अल्लाह तबारक वताला को चलाना है उस वक्त तक अल्लाह तबारक वताला अपनी हुकूमत दुनिया के अंदर रखेगा, और उस वक्त तक अल्लाह तबारक वताला अल्लाह की ताकत करने वाले और अल्लाह के निजाम आदिल को दुनिया के अंदर कायम करने वाले जिंदा रहेंगे। अगर तुम इस जिम्मेदारी से पीछे हटने लगे और भागने लगे मुंह मोड़ करके, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कह दिया, वही तवल्लव यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनू अम्सालकुम, फिर अल्लाह तुम्हारी जगह दूसरे लाएगा और वो तुम जैसे नहीं होंगे।
वो तुम देते तो अभी वक्त है कि हम एहसास कर ले हमें क्या करना चाहिए। हमें कुछ कूदना नहीं चाहिए, हमें सिर्फ ये देख करके इसराइल और अमेरिका को गालियां नहीं देनी चाहिए। अपने अंदर बदलाव पैदा करने की जरूरत है, अपने आप को अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीके पर लाने की जरूरत है, अहकाम को बजा लाने की जरूरत है और मनहियात से रुकने की जरूरत है। अल्लाह तबारक व तआला से सब्र और सलाम के जरिए से सब्र और सलात के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला को मनाने की जरूरत है। और सब्र मैंने कह दिया सिर्फ चुप रहने का नाम सब्र नहीं, तीन जुज हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला को मनाने की कोशिश करें। हम कहीं अल्लाह तबारक व तआला हमसे रूठा हुआ तो नहीं है, अगर वो रूठ गया है तो ये हमारे लिए बड़े नजारे की बात है, इसलिए उसको